मेरा नाम विष्णु प्रताप सिंह है और मैं गोंडा का रहने वाला हूँ। और हम सभी की एक आदत है चाय, हम लोग को बहुत पसंद है। लेकिन उस पारंपरिक चाय के बहुत सारे नुकसान हैं। उसी को देखते हुए किंगवन कंपनी ने अपनी एक चाय लॉन्च की जिसका नाम है वैदिक टी। अगर हम इसको लेते हैं तो ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। अगर हमें थायराइड है तो उसमें भी ये काम करती है। साथ साथ इसका अगर आप टेक्सचर देखेंगे और स्वाद देखेंगे तो बिल्कुल आम चाय की तरह है जैसा हम पीते हैं, लेकिन ना इसमें चाय की पत्ती है ना चीनी है। इसका मतलब जो लोग शुगर है, जिनको डायबिटीज़ है, वो भी इस चाय को पी सकते हैं और जितनी चाहे उतनी पी सकते हैं। थैंक यू।